रहमतुल्लाहि व बरकातहू मौलाना इबादुल्लाह साहब की आवाज़ में बहुत ही प्यारी कारगुज़ारी दिल की सफाई का बेहतरीन ज़रिया बहुत ही ज़बरदस्त बयान अल्लाह, माशा दिल की सफ़ाई है कुरान की तिलावत से दिल की सफाई है अल्लाह के ज़िक्र से दिल की सफाई है आखरत के तस्बरों से दिल की सफाई है मौत की याद से दिल की सफाई है इस्तिग़फार की कसरत से जो कुरान नहीं पढ़ेगा जिक्र नहीं करेगा मौत को याद नहीं रखेगा इस्तेफा की कसरत नहीं करेगा उसका दिल क्या हो जाएगा मैला और जब दिल मैला होगा तो नेकी का शौक शौक ही नहीं नेकी की तरफ रखबत खत्म हो जाएगी बीमार को मीठी चीजें बोलो भाई बीमार को मीठी चीजें क्या लगती कड़वी लगती बीमार को उमदा खाने अच्छा नहीं लगते खाने तो बहुत उमदा है चीज तो बहुत मीठी है वो खुद बीमार है जब दिल बीमार हो जाता है फिर नमाज का शौक मस्जिद जाने का शौक रात को उठने का शौक कुरान का शौक नेकी का शौक तो सब नियत करो भाई रोजाना जिक्र करना है कितना कहते कम से कम तीसरा कलमा सौ दफा सुबह सौ दफा शाम इस्तार सौ दफा सुबह सौ दफा और दुरू शरीफ सौ दफा सुबह सौ दफा इस पर आए इस पर सबको लाए घर का हर फर्क घर के हर फर्द के पास चस्पी होनी चाहिए आज मोबाइल सबके पास है दो दो है चस्पी नहीं है जिक्र करें, जिक्र से अल्लाह हमारे साथ हो जिक्र से हमें इत्मीनान मिलेगा भाई जिक्र करते हो जिक्र पर कराए इससे जिंदगी हमारी आसान है और भाई अपने अखलाक अच्छे वाला है आपसे फरमाया मैं तुम्हें नमाज से अफजल चीज बताऊं नमाज से अफजल दूसरी बात फरमाई मैं तुम्हें रोजे से अफजल चीज बताऊं तीसरी बात मैं तुम्हें सदका, खैरा, जकात से भी अफजल चीज बताऊं अब कान खड़े होते सब अच्छा नमाज से अफजल रोजे से अफजल सदके से अफजल साहब ने इसका हुजूर क्यों नहीं जूर बताएं? फरमाया आपस में इतफाक से रहना प्यार मोहब्बत से रहना ये नमाज से रोजे से सदके से भी अफजल है बड़ा तबका है बहुत नमाजें बहुत इशराक है बहुत तहजुद है बहुत तिलावत है बहुत है है बहुत अमल लेकिन झगड़े झगड़े भाई से भाई से झगड़ा बहन से झगड़ा बीवी से झगड़ा और झगड़ी ही जा रहे हैं मुस्तक बाजी नहीं आ रहे आपने फरमाया कि आपस की ना इतफाकी यह मूड़ देने वाली चीज है जिसे उस तरह बालों को मूड़ देता है इस तरह ना इतफाकिया रंजिशें झगड़े नेकियों को मूड के रख देते तो भाइयों जितने साथी बैठे ना जिस जिस का झगड़ा चल रहा है सब नियत करो झगड़ा खत्म करना झगड़ा क्या करना है भाई कैसे खत्म होता है झगड़ा झगड़ा कैसे खत्म होता है आपसे गलती है माफी मांग लो उसने गलती की है माफ कर दो झगड़ा खत्म झगड़ा <laughs> खत्म आपसे गलती है तो क्या कर लो माफी मांगो उसने गलती की है तो क्या करो इस फार्मूले पर आ जाओ तो एक मिनट में झगड़ा खत्म इस फार्मूले पे नहीं आओगे तो दस साल तक झगड़ा खत्म नहीं होना माफ करना सीखे आप ने फरमाया तुम लोगों को माफ करो अल्लाह तुम्हें माफ कर दे तुम लोगों के साथ नरमी करो अल्लाह तुम्हारे साथ नरमी करे तुम लोगों के साथ साथ गुजर करो अल्लाह तुम्हारे साथ दरगुजर करे शबे कदर का वजीफा क्या है चार किस्म के लोगों की नफरत नहीं होनी शब कदर में शब कदर में चार किस्म के लोगों की नफरत नहीं होनी शराब पीने वाला कोई मफरत नहीं माँ बाप का नाफरमान कोई मफरत नहीं रिश्ते तोड़ने वाला कतर रहमी करने वाला कोई नफरत नहीं दिल में कीना रखने वाला खोट रखने किसी का नुकसान चाहने वाला इसकी कोई मौफ नहीं अखलाक अच्छे वाला। तो सब नीयत करो भाई झगड़े ख़त्म करने इंशाल्लाह तो मेरे भाइयों बुजुर्गों जो बयान हम डेली बेसिस पे अपलोड करते हैं तो इसका एक ही मकसद है कि हम अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल के केाम को फॉलो करके अपनी आखिरत को अच्छी बनाए तो इस बयान को सुनने का मकसद यही है और तबलीग का काम जारी रखना चाहिए तबलीग का काम जिंदाबाद